हरिः ओम। चाणक्य नीति में आचार्य चाणक्य कहते हैं, छिन्नोऽपि चन्दनतरुर्न जहाति गन्धं, वृद्धोऽपि वारणपतिर्न जहाति लीलां, यन्त्रार्पितो मधुरतां न जहाति चेक्षुः, क्षीणोऽपि न त्यजति शीलगुणान् कुलीन। कटा हुआ चंदन का वृक्ष अपनी सुगंध नहीं छोड़ता। बूढ़ा हो जाने पर भी हाथी अपनी क्रीड़ाएं नहीं छोड़ता। कोल्हू से पेरने के बाद भी ईख अपनी मिठास नहीं छोड़ती। इसी प्रकार कुलीन मनुष्य निर्धन हो जाने पर भी अपनी सुशीलता, शालीनता को नहीं छोड़ता। कहने का आशय है कि परिस्थितियां प्रतिकूल होने पर भी सज्जन व्यक्ति अपनी सज्जनता का त्याग नहीं करते हैं। फिर आगे कहा, न निर्मितक्केन न दृष्टपूर्वं न श्रूयते हेममयकुरंग, तथापि तृष्णा रघुनंदनस्य विनाशकाले विपरीत बुद्धि। न तो सोने के मृग की रचना ईश्वर ने की और न ही किसी ने सोने का मृग देखा। फिर भी भगवान श्री रामचंद्र स्वर्ण मृग को पकड़ने के लिए दौड़ पड़े। अर्थात जब मनुष्य के बुरे दिन आते हैं तो उसकी बुद्धि विपरीत बातें सोचने लगती है। इस श्लोक में चाणक्य ने विनाश काले विपरीत बुद्धि को स्पष्ट किया है। फिर आगे कहा, गुणैरुत्तमतां याति नोच्चैरासन संस्थिता, प्रासाद शिखरस्थोपि काकः किं गरुडायते। मनुष्य अपने उत्कृष्ट गुणों के कारण ही श्रेष्ठता को प्राप्त होता है। मात्र ऊंचे स्थान पर बैठने से श्रेष्ठ नहीं बना जा सकता। राजभवन की ऊंची चोटी पर बैठने से ही कौवा गरुड़ नहीं बन सकता। फिर आगे कहा, गुणाः सर्वत्र पूज्यन्ते न महत्योऽपि संपद, पूर्णेन्दु किं तथा वन्द्यो निष्कलंको यथा कृश। अच्छे गुणों की सभी जगह पूजा होती है। गुणहीन मनुष्य के पास यदि धन के भंडार भी हो तो भी उसे आदर सम्मान प्राप्त नहीं होता। बहुत थोड़े से प्रकाश वाला दाग धब्बों रहित दूज के चांद को भगवान शिव के मस्तक पर रखा गया। क्या पूर्णिमा के चंद्रमा को वैसा सम्मान प्राप्त हुआ? फिर आगे कहते हैं, पर प्रोक्त गुणो यस्तु निर्गुणोपि गुणी भवेत्, इंद्रोपि लघुतां याति स्वयं प्रख्यापितेर्गुणे। जिसके गुणों की तारीफ दूसरे लोग करते हैं वह गुणहीन होने पर भी गुणी मान लिया जाता है, परंतु जो स्वयं अपने मुख से अपनी प्रशंसा करता है तो ऐसे इंद्र को भी छोटा माना जाता है। फिर आगे कहा, विवेकी न मनु प्राप्ता गुणा यान्ति मनोज्ञतां, सूतरां रत्नमाभाति चामीकर नियोजितम। जो व्यक्ति विवेकशील होने के साथ अच्छे विचार भी रखता है वह रत्न जड़ित सोने के आभूषण के समान सम्मान पाता है। आज बस इतना ही। हरि ओम।